दोस्तों एक है डुअल टावर स्पीकर ओबीज DT2605 और एक है साउंड बार बोट अवंती बार 1500-1550। ठीक है, दोनों एक ही मॉडल हैं, अलग अलग अवेलेबल हैं, अलग अलग नामों से। ठीक है, एक अमेज़ॉन पे, एक फ्लिपकार्ट पे। दोनों का ही दोस्तों एक्सपीरियंस ना अलग होता है, यानी कि टावर का एक्सपीरियंस अलग होता है, साउंड बार का एक्सपीरियंस अलग होता है। लेकिन हम फिर भी इनको कंपेयर करने वाले हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट थे कि इन दोनों कंपेयर कीजिए। तो कंपेरेटिव वीडियो है दोस्तों ये इन दोनों की। इस पर हम फोकस करेंगे साउंड क्वालिटी में। और इससे पहले मैं जल्दी कुछ आपको फ्रीक्वेंट टेक्निकल स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। बाकी आपको डिटेल में टेक्निकल स्पेसिफिकेशन और डिटेल में इनका इंडिविजुअल साउंड टेस्ट वीडियो चैनल पे मिल जाएंगे, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं ओबीज DT2605 की। इसमें आपको दो सबवूफर मिल जाते हैं दोस्तों, 6.5 इंच के एक टावर में। ओके, और इस एक टावर का पावर आउटपुट है 50 वाट और टोटल इसका पावर आउटपुट बन जाता है 100 वाट RMS। 4 स्पीकर यानी कि 2 एक टावर में और एक ट्विटर आपको इसमें मिल जाता है। यानी कि इसमें ट्विटर, एक टावर की अगर हम बात करें तो एक ट्विटर, 2 मिड रेंज स्पीकर और एक सबवूफर, यानी कि टोटल आपको 2 ट्विटर, 4 मिड रेंज स्पीकर, 2 सबवूफर मिल जाते हैं दोनों टावर को मिलाकर। दूसरी तरफ अगर हम बात करें दोस्तों बोट की, तो बोट का टोटल पावर आउटपुट है 120 वाट। 60 वाट का इसका सबवूफर है, 6.5 इंच का साइज है जिसका, और 60 वाट का इसका साउंड बार है, जिसमें आपको 4 ड्राइवर दिए गए हैं और इसमें आपको ट्विटर कोई भी अलग से नहीं मिलता है। खैर, कनेक्टिविटी ऑप्शंस की दोस्तों बात करें तो ओबीज के अंदर आपको ऑप्टिकल मिल जाता है, AUX मिल जाता है, ब्लूटूथ 5.0 मिल जाता है, USB मिल जाता है, और सेम आपको मिल जाता है बोट के अंदर। लेकिन इसमें आपको HDMI ERC का एक पोर्ट फालतू मिल जाता है, यानी कनेक्टिविटी ऑप्शंस के मामले में बोट बेटर है ओबीज से। रिमोट कंट्रोल की दोस्तों बात करें, रिमोट कंट्रोल के अंदर ज़्यादा फीचर्स किसके अंदर है? एब्सोल्युटली बोट के अंदर है। बेस ट्रैवल कंट्रोल और तरह तरह के मोड्स मिल जाते हैं, न्यूज़ मोड, मूवी मोड, है ना, इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं। तो रिमोट कंट्रोल और कनेक्टिविटी ऑप्शंस के मामले में यहाँ बोट बेटर है ओबीज DT2605 से। अभी पहले जल्दी से साउंड टेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि दोनों ये कैसे कैसे साउंड करते हैं और कौन सा सिस्टम आपको लेना चाहिए। आप ईयरफोन्स लगा लीजिए। तो दोस्तों बात कर लेते हैं पहले ओवरऑल लाउडनेस की। यहाँ पे बोट क्लियर कट विनर है। ओबीज DT2605 की जो लाउडनेस है वो बोट से कम है, ये आपने ध्यान से ऑब्जर्व कर लिया होगा। दूसरी चीज़ वोकल्स एंड क्लैरिटी की, यहाँ ओबीज DT2605 विनर है क्योंकि इसमें 4 आपको जो ड्राइवर मिलते हैं ना वोकल्स के, और 2 ट्विटर मिल जाते हैं हाई फ्रिक्वेंसीज के लिए। इनका जो कॉम्बिनेशन है काफ़ी बढ़िया है। बोट भी क्लियर है, लेकिन कंपैरेटिव दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, आप ये मत समझ लीजिएगा कि बोट मतलब क्लैरिटी में कोई इशू है, नहीं। कंपैरेटिव ओबीज DT2605 ज़्यादा क्लियर है बोट से।
वोकल्स क्लैरिटी ये आपको DT2605 के अंदर ज़्यादा अच्छी मिल जाएगी। इंस्ट्रूमेंट क्लैरिटी भी दोस्तों आपको OBEIS DT2605 के अंदर क्लियर मिलेगी, मोर क्लियर मिलेगी आपको बोट अवंटीवार 1550 से। अब दोस्तों फाइनल पार्ट बेस में आप जानते हैं क्लियर कट विनर कौन है। देखिए दोनों ही सिस्टम दोस्तों बेस बूस्टेड हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि बेस को ऊपर रखा गया है कंपेरेटिव टू मिड्स एंड हाइज, यानी कि ट्रैवल, वोकल्स, इंस्ट्रूमेंट इन सबसे ज़्यादा दोनों में बेस को रखा गया है, इसलिए दोनों सिस्टम बेस बूस्टेड है। लेकिन यहाँ थोड़ा सा फ़र्क है। OBEIS DT2605 का दोस्तों लोअर बेस ज़्यादा बूस्टेड है देन अपर बेस, ठीक है। तो इसका अपर बेस को ज़्यादा बूस्ट नहीं किया गया है, इसका लोअर बेस को ज़्यादा बूस्ट किया गया है, जिसकी वजह से एक जो बेस एक्सपीरियंस होता है, फील होने वाला जो बेस होता है, और एक वाइब्रेशन क्रिएट होती है, एक जो म्यूज़िक में डेप्थ क्रिएट होती है, वो OBEIS DT2605 के अंदर ज़्यादा मिलेगी। लेकिन दूसरी तरफ बोट का अपर और लोअर बेस दोनों ही बूस्टेड है, तो डीप भी है लेकिन लाउड भी है। तो एक ओवरऑल लाउडनेस, अगर हम बेस की लाउडनेस की बात करें, यानी कि आपको बेस फील भी होगा प्लस आपको बेस सुनाई भी देगा, तो वो बोट में है। लेकिन अगर आप केवल बेस की डेप्थ को महसूस करना चाहते हैं तो ये DT2605 के अंदर ही कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो बेस है ज़्यादा लो जाता है देन बोट के। अब एक और चीज़ दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि दोनों सिस्टम बेस बूस्टेड हैं, तो आप जब भी दोनों को टीवी से अटैच करेंगे आपको दोनों का ही बेस कम करना पड़ेगा मैनुअली, ठीक है। अगर आप चाहते हैं टीवी से कनेक्ट करना तो ऐसा कोई प्रॉब्लम है नहीं, आप टीवी से कनेक्ट कर सकते हैं दोनों को। और बोट तो खैर साउंड बार आज को तो आपको टीवी से ज़्यादातर लोग यूज़ करते होंगे इसको, तो दोनों को टीवी से अटैच करते समय बेस को दोनों को ही आपको कम करना पड़ेगा। इसमें आप रिमोट के अंदर कम कर सकते हैं बोट के अंदर, उसमें OBEIS में आपको रिमोट के अंदर ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो आपको मैनुअली कंट्रोल करना पड़ेगा। तो दोनों को टीवी में यूज़ कर सकते हैं, म्यूज़िक के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर लाउड चाहिए तो आप बोट की तरफ जा सकते हैं, हैवी बेस चाहिए तो आप DT2605 के अंदर जा सकते हैं, HDMI चाहिए तो आप बोट के अंदर जा सकते हैं, रिमोट के अंदर ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो बोट के अंदर जा सकते हैं। तो ये दोस्तों फाइनल कंक्लूजन है। और ओवरऑल क्लैरिटी की बात करें तो आप DT2605 के अंदर जा सकते हैं। तो ये था दोस्तों फाइनल कंक्लूजन। और नेक्स्ट वीडियो अब दोस्तों मोस्ट डिमांडिंग वीडियो OBEIS ST777 के ऊपर आएगी अब, तो बने रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हेल्दी रहिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। ओके, बाय बाय।